हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम देखेंगे बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जो कि कोई डिसीज़ नहीं है। उसका नाम है बेल्चिंग, यानी कि बार बार डकार आना, यानी बार बार डकार क्यों आती है, उसका हम कारण और उसका उपचार देखेंगे कि कैसे करना है। तो पहले हम ये समझते हैं कि ब्लीचिंग यानी क्या रहता है। ब्लीचिंग यानी डकार, जो हम खाना खाते हैं, कुछ पीते हैं, उस टाइम पे जो कुछ एयर हमारे पेट के अंदर चला जाता है, उस टाइम पे वो एयर बाहर आता है हमारे मुंह से, उस टाइम हम उसको डकार बोलते हैं। तो उसके हम कारण देखेंगे कि क्यों होता है ऐसा। तो पहला जो कारण है, कुछ लोगों को आदत रही थी कि खाना टाइम करते समय पे बात करना, फ़ोन पे बात करना या सामने वाले बैठे वाले व्यक्ति के साथ बात करना। उस टाइम पे उसके खाने के साथ एयर अंदर चला जाता है और वो खाना खाने के बाद, पानी पीने के बाद उसको डकार आती है। नेक्स्ट जो है, दूसरा कॉज है, वो है जो लोग ईटिंग फास्ट करते हैं, यानी जल्दी जल्दी भोजन करते हैं, उन लोगों में भी ब्लीचिंग यानी कि डकार आने की संभावना ज़्यादा होती है, आम बात होती है। उसके बाद नेक्स्ट कारण है, कॉज है, कुछ लोगों को ऐसी चाय या कॉफ़ी, सूप को ऐसे सुड़क सुड़क कर पीने की आदत, मतलब ऐसे एयर के साथ पीने की आदत रहती है। उस टाइम उनके पेट के अंदर एयर चला जाता है और उस टाइम पे डकार तैयार होती है और वो डकार मुंह से बाहर आती है। उसके बाद नेक्स्ट जो है कॉज यानी कारण है, कुछ लोगों को स्ट्रॉ की मदद से जो ड्रिंक पीते हैं यानी कुछ पेय पदार्थ का सेवन करते हैं, उन लोगों में भी एयर पेट के अंदर चला जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो कॉज है, वो है कुछ लोगों को पानी ऐसे गर्दन ऊपर बॉटल के साथ ऐसे गर्दन ऊपर करके पीते हैं, तो उस टाइम पे भी एयर ज़्यादा जाने के चांसेस रहते हैं पानी के साथ पेट के अंदर, उसकी वजह से भी ब्लीचिंग होती है। नेक्स्ट जो कॉज है, वो है च्युइंगम चबाना। तो च्युइंगम चबाने से जो कुछ चबाने के टाइम पे एयर अंदर जाता है, उस टाइम पे भी डकार आता है। अब उसके बाद है, कुछ ऐसे खाने पीने की चीज़ें हैं, उससे भी ज़्यादा डकार आ सकती है, जैसे कि मूली है, मूली से भी बहुत डकार आती है। उसके बाद पत्ता गोभी है। उसके बाद नेक्स्ट जो है फूल गोभी है। उसके बाद नेक्स्ट है मटर। उसके बाद नेक्स्ट है गवार फली, इससे भी डकार आती है ज़्यादा करके। उसके बाद प्याज है, प्याज से भी डकार आती है। उसके बाद नेक्स्ट है केला यानी बनाना, इससे भी आती है। और लास्ट में है राजमा। राजमा से भी कुछ लोगों को डकार ज़्यादा करके आती है, इससे भी कुछ पेशेंट्स को ब्लीचिंग होती है। अब हम देखेंगे उसका उपचार यानी ट्रीटमेंट क्या दे सकते हैं। तो पहली जो टैबलेट्स है, वो है पेनिनॉम टैबलेट्स। ये आप दिन में अगर 3 बार पेशेंट को देते हैं तो ब्लीचिंग की तकलीफ से दूर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट है टैबलेट गैनाडोन 50, ये भी आप 2 से 3 टाइम पेशेंट को दे सकते हो। उसके बाद ये है ट्रैंक्विलाइजर जो टैबलेट 81 1 mg, इससे भी पेशेंट को राहत मिलती है। और आपने जो पेशेंट्स को जो फूड्स है वो अवॉइड करना चाहिए, जो मेन बात है पेशेंट्स की। और इससे आप पेशेंट्स को ब्लीचिंग से यानी कि डकार से दूर रख सकते हो, आपने सब जो कॉज फैक्टर अवॉइड करना। थैंक यू। सब्सक्राइब कीजिए दी ऑनेस्ट डॉक्टर को और देखिए हेल्थ रिलेटेड वीडियो।